Question is the direction of force when current is passed through a coil placed in a magnetic field is given by which rule? आपको रूल बताना है. यस वन टू स्टूडेंट्स हैव आंसर्ड. आई रिपीट द कोड. ओपन menti.com एंड यूज द कोड 7224 2282 7224 2282. Four students have answered. Hurry up, all of you. Six students have done. All of you answer that. Options are Maxwell's right hand thumb rule, Fleming's right hand rule, Snow rule, yeah, Fleming's left hand rule. Yes, very good. Eight students have responded. All others try. Hurry up. Eleven students have responded. Very good. Yes, 12 students. Very good. Hurry up, 2-3 minutes more. 13 students have done. All of you can do. Open menti.com and use the code 7224 2282. Hurry up. So let us see which option gets the highest responses. By now, option 4 has got 9 responses. 3 students have said B is correct, and 1 student has said that C is correct, snow rule. No way. So yes, I stop it. Fourth option is correct. Fleming's left hand rule. You can see the question. It is nothing but the principle of electric motor. When current is passed through a coil placed in a magnetic field, direction of force is given by which rule? So this is nothing but principle of motor. And you know, while explaining the working of motor, we used Fleming's left hand rule. So that is Fleming's left hand rule. Answer is Fleming's left hand rule. Okay, then let's continue. चलिए मोटर किया था. अब हम फैराडेज एक्सपेरिमेंट कर रहे थे एंड आई शोड यू वीडियो ऑल्सो हाउ टू डू दिस एक्चुअल एक्सपेरिमेंट राइट. डिड वी सी सिमुलेशन? सिमुलेशन दिखाई थी मैंने कल आपको? नहीं दिखाई थी, है ना? तो लेट मी शो यू द सिमुलेशन एज वेल बिफोर वी डू दिस. तो आपको मेन पता है इसमें क्या हो रहा है कि एक मैग्नेट है. ऑब्जर्वेशन सुन लो पहले क्या है, फिर हम करते हैं सिमुलेटर. फर्स्ट ऑब्जर्वेशन इज दिस मैग्नेट इज ब्रॉट क्लोजर. ठीक है, दिस मैग्नेट इज ब्रॉट क्लोजर हियर टू द कॉइल. गैल्वेनोमीटर विल शो अ डिफ्लेक्शन इन वन डायरेक्शन, एनी वन डायरेक्शन. ठीक है, जब तक हमने मैग्नेट और कॉइल को मूव नहीं किया, नो डिफ्लेक्शन विल बी देयर इन द गैल्वेनोमीटर. सो दिस शुड बी आवर फर्स्ट ऑब्जर्वेशन, that no motion if magnet is not moving, no deflection, there should not be any deflection in the galvanometer. Second observation, when the magnet moves closer, is coming closer to the coil, deflection is noticed in one direction. Same result will be obtained if we keep the magnet at rest and move the coil closer. अब magnet को rest पे रख दे, coil को उसके पास ले जाएं, या coil को rest पे रख दे, magnet को उसके पास ले जाएं, एक ही बात है, तो deflection आएगी. ठीक है, third observation, if magnet is moved away, अब हम magnet को दूर लेके जाना start कर देते हैं, again deflection will be there, but now in the opposite direction. So direction of deflection will reverse.
deflection reverses. Same result will be obtained if we keep the magnet stationary and move the coil away from it. तब भी सेम रिजल्ट्स आएंगे, ठीक है? नेक्स्ट ऑब्जर्वेशन है, व्हेन वी मूव द मैग्नेट फास्टर, जैसे आपको मैंने शो भी किया था एक्सपेरिमेंट में, ठीक है? व्हेन द मैग्नेट इज मूव्ड फास्टर ईदर टुवर्ड्स और अवे, चाहे हम उसके पास लेके जाएं चाहे दूर लेके जाएं, व्हेन द मैग्नेट इज मूव्ड फास्टर देन अमाउंट ऑफ डिफ्लेक्शन इज मोर, नीडल दूर तक जाएगी, more deflection will be noticed, amount of deflection will be more, when the magnet is moved faster towards or away the amount of deflection will be more. Okay, so these are our observation, these are our various observations, is that clear? Theek hai, sari observations clear hai aapko? Koi doubt in mein to pooch sakte ho. अब मैं आपसे सिमुलेटर शेयर कर रही हूं जिसमें ये एक्सपेरिमेंट आपको दिखाई देगा. चलिए देखिए, दिस इज अ कॉइल, दिस इज अ बल्ब कनेक्टेड एंड दिस इज मैग्नेट. तो अब मैं मैग्नेट को इसके पास लेके जाती हूँ, देयर इज डिफ्लेक्शन, मैग्नेट को अवे लेके जाती हूँ, अगेन देयर इज डिफ्लेक्शन. बट टू सी वेदर द डिफ्लेक्शन इज सेम और ऑपोजिट, वी टर्न ऑन दिस वोल्टमीटर ऑल्सो, मतलब गैल्वेनोमीटर की जगह यहाँ पे वोल्टमीटर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है. तो दोबारा से देखिए, नीडल इस डायरेक्शन में गई पहले लेफ्ट की तरफ, अब मैं इधर कर रही हूं तो राइट की तरफ आ गई, ठीक है? सी द डायरेक्शन ऑफ डिफ्लेक्शन इज रिवर्सिंग, ये देखिए इधर ऑपोजिट हो गई. जब ये कॉइल के अंदर रख दिया तो कुछ भी नहीं हो रहा, नो डिफ्लेक्शन, दो द मैग्नेट इज इनसाइड द कॉइल, इवन देन देर इज नो डिफ्लेक्शन इन द गैल्वेनोमीटर, वेरी सरप्राइजिंग, ठीक है? और अगर मैं इसके पोल्स को ऑपोजिट कर दूं, साउथ इधर आ गया, अब देखिए डिफ्लेक्शन है, पहले ऑपोजिट हो रही है फिर इधर जा रही है, सो डायरेक्शन ऑफ डिफ्लेक्शन आल्सो रिवर्सेस. मैं फील्ड लाइंस भी बना सकती हूँ, ये मैग्नेट के अराउंड फील्ड लाइंस देखिए, वही पैटर्न है सेम जो आपको बताया था. एंड नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइन्स वी कॉल इट मैग्नेटिक फ्लक्स, ठीक है? नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइन्स को हम मैग्नेटिक फ्लक्स कहते हैं. तो एक्चुअल रीजन क्या है कि व्हेन देयर इज अ रिलेटिव मोशन बिटवीन अ कॉइल एंड अ मैग्नेट, देन व्हाई इज दिस हैपनिंग, उसका एक्चुअल रीजन क्या है, मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज होना, ठीक है? ये जो लाइंस का नंबर चेंज हो रहा है, ये देखो जब मैं कॉइल में मैग्नेट पास लेके जा रही हूं तो ज्यादा लाइन्स इसमें एंटर कर जाती है. सो मैग्नेटिक फ्लक्स रिलेटेड टू द कॉइल दैट इज चेंजिंग, दैट इज इंक्रीजिंग, एंड व्हेन आई ब्रिंग द मैग्नेट अवे then the number of magnetic lines decreases or magnetic flux decreases with the time. This is the main reason that whenever there is a motion between a coil and a magnet, why electricity is produced, why induced current is produced, because of this reason that magnetic flux is changing with time. ठीक है, magnetic flux is changing with time then. तो इसको हम Faraday's first law भी कहते हैं. So on the basis of his observations, Faraday, he discovered his first law and it is also called EMI, electromagnetic induction भी बोलते हैं उसको, ठीक है? It is also called EMI. तो देखिए, ये observations थी. On the basis of these observations, Faraday formulated two laws. तो लिख लीजिए heading, Faraday's laws of EMI. इनको हम क्या कहते हैं, फैराडेज लॉज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, फैराडेज लॉज ऑफ ईएमआई, ठीक है? तो व्हाट डू द फैराडेज लॉज ऑफ ईएमआई से, दे से फर्स्ट यही है कि व्हेनेवर देयर इज अ रिलेटिव मोशन
between a coil and a magnet, and induced current is produced in the coil. ठीक है, लिखिए पहला लॉ. यही देखा ना आपने कि जब मैग्नेट को पास या दूर लेके आते हैं या कॉइल को क्लोज या दूर लेके जाते हैं, रिलेटिव मोशन होती है, दोनों में से किसी की भी मोशन होती है, वी कॉल इट रिलेटिव मोशन. तो इंड्यूस करंट प्रोड्यूस होता है, डिफ्लेक्शन हो रही है ना गैल्वेनोमीटर में, डिफ्लेक्शन मतलब करंट को डिटेक्ट कर रहे हैं, और ये करंट कौन सा है, इंड्यूस करंट. सो व्हेनेवर देयर इज अ रिलेटिव मोशन, राइट डाउन, व्हेनेवर देयर इज अ रिलेटिव मोशन बिटवीन अ कॉइल एंड अ मैग्नेट, whenever there is a relative motion between a coil and a magnet, an induced current is produced in it. An induced current is produced in it. Yeah, induced EMF is produced in it. EMF voltage को ही बोल देते हैं, ठीक है? तो an EMF induced current is produced in it. Yeah, induced EMF is produced in it. And this is called electromagnetic induction. ये जो law है first, इसी phenomenon को हम कहते हैं, this phenomenon is called EMI, electromagnetic induction. ये भी साथ ही लिख लो. This phenomenon is called electromagnetic induction. This is called electromagnetic induction, EMI. सेकेंड लॉ इज रिलेटेड टू, आपने नोटिस किया कि स्पीड जब ज्यादा होती है मैग्नेट की तो डिफ्लेक्शन भी ज्यादा होती है, ठीक है? तो सेकेंड लॉ को हम उससे रिलेट करेंगे, दैट द अमाउंट ऑफ इंड्यूस्ड करंट जो प्रोड्यूस हुआ है इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्पीड ऑफ द मैग्नेट. जितनी स्पीड ज्यादा होगी अमाउंट ऑफ करंट भी उतना ही ज्यादा होगा, एंड हेंस द डिफ्लेक्शन. ठीक है, तो लिखिए सेकेंड क्या है, द अमाउंट ऑफ इंड्यूस्ड करंट depends on, amount of induced current depends on or is proportional to the speed of magnet. Speed of magnet. अब laws तो चलो simple language में लिख लिया आपने, ठीक है, but main reason क्या है, relative motion से होता क्या है जो induced current produce हो रहा है वो आपको पता होना चाहिए. So that is due to change in magnetic flux. जो मैंने आपको बताया, राइट द डेफिनेशन ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स ऑल्सो फॉर योर नॉलेज. मैग्नेटिक फ्लक्स नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइंस पासिंग थ्रू सर्टन एरिया. मैग्नेटिक फ्लक्स इज द नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइंस पासिंग थ्रू सर्टन एरिया. तो यहां पे कॉइल है, वो एरिया कॉइल है. So when we move the magnet closer, magnetic flux increases because number of lines pass through the coil. And when we move the magnet away from the coil, magnetic flux decreases because lines come out of the coil. ठीक है, तो जब lines enter करती हैं, magnetic flux of coil increases. When lines come out of the coil, then magnetic flux decreases. And due to change in magnetic flux with time, the induced current is produced. अब यहां तक किसी को डाउट है कि ऐसा क्यों हो रहा है तो वो पूछ सकते हैं. तो अगर आपको ईएमआई आती है, डिफाइन ईएमआई या स्टेट फैराडेज फर्स्ट लॉ, तो एक ही बात है, ठीक है. इन सिंपल वर्ड्स वी कैन आल्सो कॉल ईएमआई एज व्हेन अ कॉइल इज रोटेटेड. अब मूव्ड का मतलब जरूरी नहीं कि ऐसे ही लेके आना है. अगर हम सपोज करो कि मैग्नेट के पीसेस पड़े हैं, रिमेम्बर मोटर, मोटर में ऐसे ही था ना, पोल्स ऑफ मैग्नेट थे, उसके बीच में कॉइल था, तो वहां पे हम करंट पास कर रहे थे तो फोर्स एक्ट कर रहा था, टॉर्क एक्ट कर रही थी. यहां पे रिवर्स होगा, ठीक है. यहां पे क्या होगा कि अब हम सिर्फ कॉइल को रोटेट करेंगे जो मैग्नेटिक फील्ड में पड़ा है, तो उसमें इंड्यूस करंट प्रोड्यूस होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी. तो ये रिवर्स वर्क करता है, दैट इज व्हाई इट फॉर्म्स द प्रिंसिपल ऑफ जनरेटर. इसीलिए जनरेटर इस पे वर्क करता है, एंड यू नो जनरेटर और मोटर की वर्किंग बिल्कुल ऑपोजिट होती है, ठीक है. जनरेटर आपके सिलेबस में नहीं रहा, नहीं तो हमने करना था अभी आफ्टर दिस फैराडेज एक्सपेरिमेंट. हम जनरेटर ही करते हैं, और वो मोर और लेस मोटर जैसा ही होता है, बस उसमें डिफरेंट रिवर्स फिनोमिना होता है, बिकॉज इट इज बेस्ड ऑन ईएमआई. प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रिक जनरेटर इज ईएमआई, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, ठीक है. यही है उसका प्रिंसिपल. ऑलराइट,
हाँ जी, यहां तक किसी का डाउट है तो पूछ सकते हैं, यहां तक डाउट है तो पूछ लो। यस, रेज योर हैंड इफ यू हैव एनी डाउट्स। यस, नो डाउट्स। चलो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। फिर ईएमआई पता लग गई ना आपको, व्हेन अ कॉइल, ये वाली डेफिनेशन भी लिख लो ईएमआई की। एक तो ये है कि व्हेनेवर देयर इज अ रिलेटिव मोशन बिटवीन अ कॉइल एंड अ मैग्नेट एंड एन यूज करंट इज प्रोड्यूस्ड इन इट। दूसरी डेफिनेशन ये भी लिख लीजिए, व्हेन अ कॉइल इज रोटेटेड इन अ मैग्नेटिक फील्ड, व्हेन अ कॉइल इज रोटेटेड इन अ मैग्नेटिक फील्ड एंड इंड्यूस करंट इज प्रोड्यूस्ड इन इट, एन इंड्यूस्ड करंट इज प्रोड्यूस्ड इन इट। An induced current is produced in it. ठीक है, क्लियर है। चलिए अब कौन सा रूल है जो हमें इंड्यूस करंट की डायरेक्शन देता है, सो लेट अस डू दैट। फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल, अब इसमें बिल्कुल वैसे ही लेफ्ट हैंड रूल की तरह अब हम राइट हैंड यूज करेंगे। स्ट्रेच फर्स्ट थ्री फिंगर्स ऑफ योर राइट हैंड इन सच अ वे दैट दे आर म्यूचुअली परपेंडिकुलर, ठीक है। ये इसके परपेंडिकुलर है और ये इसके परपेंडिकुलर, ऐसे, ठीक है। अब क्या क्या कि मैंने आपको, एक तो जो कंडक्टर का मोशन मोशन गिवन है और एक फील्ड गिवन है, मैग्नेटिक फील्ड, तो वो वही है। इफ फोर फिंगर गिव्स द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, इफ थंब गिव्स द डायरेक्शन ऑफ मोशन, जहां मोशन होती है फोर्स वही होता है ना, तो ये वही है एक तरह से, बस अब हमारा ऑर्डर चेंज होगा। अब हमें लास्ट में बताना जो हमने फाइंड करना है, इंड्यूस करंट लास्ट में बताएंगे, अदरवाइज करंट अभी भी मिडल फिंगर के अलोंग ही, ठीक है। तो हम कैसे बोलेंगे, स्ट्रेच फर्स्ट थ्री फिंगर्स ऑफ योर राइट हैंड इन सच अ वे दैट दे आर म्यूचुअली परपेंडिकुलर, इफ फोर फिंगर गिव्स द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, थंब गिव्स द डायरेक्शन ऑफ मोशन ऑफ द कंडक्टर, then central finger will give the direction of induced current. This is Faraday's, this is Fleming's right hand rule. Likhe statement. Stretch first three fingers of your right hand in such a way, right hand in such a way that they are mutually perpendicular. Stretch first three fingers of your right hand in such a way that they are mutually perpendicular. आगे लिखिए, if four finger gives the direction of magnetic field, if four finger gives the direction of magnetic field, thumb gives the direction of motion. If four finger gives the direction of magnetic field, thumb gives the direction of motion, then middle finger will give the direction of force. Then middle finger will give the direction of force, induced current. Then middle finger will give the direction of induced current. ऐसे ही इसको कॉपी पे रख के डायग्राम बना देंगे, ऐसे ही, ये देखो मैं बना रही हूं, ठीक है, बिल्कुल आप ऐसे ही करिए और इसको कॉपी पे रख दीजिए। Like this, ठीक है, ये थंब है, ये फोर फिंगर है, दिस इज मिडल फिंगर, ठीक है। तो थंब आपको दे रहा है मोशन ऑफ द कंडक्टर, फोर फिंगर इज गिविंग यू डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, एंड मिडल फिंगर इज गिविंग यू डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट। Induce current. तो ये आपका डायग्राम भी बन गया, ठीक है। सो दिस इज फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल, ऑल्सो कॉल्ड डायनेमो रूल या जनरेटर रूल भी कहते हैं इसको, बिकॉज इट इज यूज टू एक्सप्लेन द वर्किंग ऑफ जनरेटर और डायनेमो। इट इज ऑल्सो कॉल्ड डायनेमो रूल और जनरेटर रूल। क्लियर?
इसमें कोई डाउट? ठीक है, अब हम करते हैं म्यूचुअल इंडक्शन। इसी से रिलेटेड है ये। म्यूचुअल आपको बाय नेम पता लग गया होगा, म्यूचुअल मतलब दो कॉइल्स की बात कर रहे हैं। अभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन जो थी वो एक कॉइल के बारे में थी, एक ही कॉइल था जो मैग्नेट के पास लेके आ रहे थे हम। ठीक है, म्यूचुअल इंडक्शन इज अबाउट टू कॉइल्स। ठीक है, ये देखिए, वी टेक एन आयरन रॉड या आयरन नेल ओवर विच वी वाइंड टू कॉइल्स, वी वाइंड टू कॉइल्स ओवर इट। एक में हम सेल लगा देते हैं और की, और दूसरे में गैल्वेनोमीटर। ठीक है, कॉमन बेस के ऊपर वाइंड किया गया इनको, और दिस इज कॉइल वन से दिस इज कॉइल टू। अब होगा क्या, व्हेन वी विल प्रेस द की, हम जब की को प्रेस कर देंगे, करंट विल स्टार्ट फ्लोइंग, स्टार्ट चेंजिंग थ्रू कॉइल वन। अब करंट कॉइल वन में चेंज हो रहा है, उसमें करंट चेंज होने से उसकी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगी। ठीक है, और गैल्वेनोमीटर दूसरे कॉइल का डिफ्लेक्शन शो करेगा। करंट एक कॉइल में चेंज हो रहा है, डिफ्लेक्शन दूसरे कॉइल में आ रही है, मतलब इंड्यूस करंट दूसरे कॉइल में प्रोड्यूस हो रहा है। दिस फिनोमिनन इज कॉल्ड म्यूचुअल इंडक्शन। ठीक है, तो ये जो आपको वो कहा है मैंने कि ये जो इंड्यूस्ड करंट है, आप नोट कर लीजिए, इट इज ऑलवेज अपोजिंग इन नेचर, इट ऑलवेज अपोजेज द कॉज दैट प्रोड्यूसेस इट। ठीक है, उसको मैं थोड़ा डिटेल में आपको बताती हूँ कि क्या मतलब है उसका। दिस इज ऑल्सो कॉल्ड लेंजेज लॉ। कीप म्यूचुअल इंडक्शन असाइड फॉर अ टाइम। ठीक है, लेंजेज लॉ क्या होता है, उसमें हम इंड्यूस करंट का नेचर बताते हैं। लिखिए, लेंजेज लॉ क्या कहता है, इंड्यूस करंट इज ऑलवेज प्रोड्यूस्ड इन सच अ डायरेक्शन, इंड्यूस करंट इज ऑलवेज प्रोड्यूस्ड इन सच अ डायरेक्शन दैट in such a direction that it opposes the cause producing it, in such a direction that it opposes the cause producing it, अपने ही cause को oppose करता है। ठीक है, इसको हम देखो कैसे explain कर सकते हैं। ये हमारा experiment था, जब हम magnet का north pole इसके पास लेके आते हैं ना, तो ये उसी को oppose करता है by inducing north pole here। ठीक है, यहाँ पे नॉर्थ ही जनरेट हो जाता है, और नॉर्थ का मीनिंग होता है एंटी क्लॉकवाइज, तो दैट मींस करंट स्टार्ट्स फ्लोइंग इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। याद रखिए, जब भी नॉर्थ पोलैरिटी होगी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगी, जैसे कि आपको बताया गया था सोलिनॉइड में। तो अब इस करंट का मतलब क्या है, ये नॉर्थ पोल का मतलब क्या है, इसका मतलब कि वी हैव टू वर्क इफ वी वॉन्ट टू कीप द मैग्नेट मूविंग टूवर्ड्स इट। अगर हमें मैग्नेट को उसी डायरेक्शन में मूव करते रहना है, हमें वर्क करना पड़ेगा अगेंस्ट रिपल्शन। दिस वर्क, दिस मैकेनिकल एनर्जी इज कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो ये कोई मिरेकल नहीं है कि हमने सिर्फ मैग्नेट मूव किया और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो गई। ठीक है, यहाँ पे कन्वर्जन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, फ्रॉम एनर्जी है फ्रॉम वन फॉर्म टू द अदर। हम मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हैं। यस तान्या, हाँ, लेंजेस लॉ, द इंड्यूस करंट इज ऑलवेज प्रोड्यूस्ड इन सच अ डायरेक्शन दैट इट अपोजेस द कॉज प्रोड्यूसिंग इट। देखो बच्चे, अब तो वीडियो से भी आप इसको पॉज करके नोट कर सकते हो, अगर कोई डेफिनेशन रह जाती है ना। इंड्यूस करंट इज ऑलवेज प्रोड्यूस्ड इन सच अ डायरेक्शन दैट इट अपोजेस द कॉज प्रोड्यूसिंग इट, अपने ही कॉज को अपोज करती। वही मैं अब एक्सप्लेन कर रही हूँ कि कैसे, जब हम मैग्नेट का नॉर्थ पोल क्लोज लेके आ रहे, नॉर्थ ही जनरेट कर लेगा वो इंड्यूस करंट, ऐसी डायरेक्शन में प्रोड्यूस होगा कि वो नॉर्थ पोल का इफेक्ट देगा। एंड इफ वी वांट टू मूव द मैग्नेट फर्दर क्लोजर, हमें वर्क करना पड़ेगा, दैट वर्क, दैट मैकेनिकल एनर्जी इज कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी। सो दिस इज हाउ इलेक्ट्रिसिटी इज प्रोड्यूसिंग, इट्स नॉट अ मिरेकल, इट्स बीइंग कन्वर्टेड फ्रॉम वन फॉर्म इनटू द अदर।
हमें जितना वर्क करना है वो हमें वर्क स्पेंड करना पड़ेगा, अपनी एनर्जी उसमें स्पेंड करनी पड़ेगी, वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में प्रोड्यूस कन्वर्ट होगी। दूसरा केस भी ले लेते हैं, इफ वी आर टेकिंग नॉर्थ पोल ऑफ मैग्नेट अवे नाउ, अब हम मैग्नेट को उधर लेके जा रहे हैं, ठीक है, अब क्या होगा, अब यहाँ पे साउथ जनरेट हो जाएगा, जो मैग्नेट अवे जा रहा था उसकी वजह से इंड्यूस करंट प्रोड्यूस हुआ था, ये अपने ही कॉज को अपोज करेगी बाय जनरेटिंग साउथ पोल नाउ। साउथ मीन्स करंट विल बी फ्लोइंग इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन नाउ, ठीक है। अब हमें अगर मैग्नेट को कंटिन्यू करना है मूविंग अवे फ्रॉम द कॉइल, वी हैव टू डू वर्क अगेंस्ट अट्रैक्शन नाउ। अब इस केस में अट्रैक्शन होगी, मैग्नेट दूर जा रहा है ये साउथ जनरेट कर लेगा, ये उसको अट्रैक्ट करेगा, मैग्नेट को प्रिवेंट करेगा फ्रॉम गोइंग अवे, अपने ही कॉज को अपोज करेगा। सो इफ वी वॉन्ट टू कंटिन्यू मैग्नेट मूविंग अवे फ्रॉम द कॉइल, वी हैव टू डू वर्क अगेंस्ट अट्रैक्शन नाउ। अगेन दैट मैकेनिकल वर्क इज मैकेनिकल एनर्जी दैट इज कन्वर्टेड इन टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी। सो लेंज़ लॉ इज इन अकॉर्डेंस विद कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, सिर्फ एनर्जी जनरेट नहीं हो रही कन्वर्ट हो रही है, तो यहां से हम प्रूव कर सकते हैं दोनों केसेस, आपको पता लग गए अब ये। तो इंड्यूस करंट जो है हमेशा अपोजिंग नेचर का होता है, ये दोनों केसेस आप माइंड में रखिए, इससे आपको पता चल जाएगा। आपको मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे हम गीजर ऑन करते हैं एकदम से, ठीक है, तो जो स्पार्क दिखती है आपको स्विच में कई बार, उसका रीजन होता है लार्ज अमाउंट ऑफ इंड्यूस करंट इज प्रोड्यूस। सिर्फ स्विच ऑन या ऑफ के टाइम पे आप देखोगे, थोड़ी देर बाद कुछ नहीं होता। अनदर एग्जाम्पल इज ट्यूबलाइट, ट्यूब को ऑन करते हो उसको कुछ देर टाइम लगता है ऑन होने में, बल्ब ऑन करते हो एकदम से हो जाता है, क्योंकि उस ट्यूबलाइट में चोक है, चोक इज अ कॉयल। तो वो जो कॉयल है स्टार्टिंग के टाइम पे उसमें इंड्यूस करंट प्रोड्यूस होता है जो उसको अपोज करती है, उसकी वजह से उसको चलने में टाइम लगता है, कुछ देर बाद बिल्कुल ब्राइटनेस नॉर्मल हो जाती है, क्योंकि चेंज सिर्फ ऑन या ऑफ के टाइम पे होगा, कुछ देर बाद करंट कांस्टेंट हो जाता है, मैग्नेटिक फ्लक्स कांस्टेंट हो जाती है, उसके बाद कुछ नहीं होता, ठीक है, फिर इंड्यूस करंट प्रोड्यूस नहीं होता, राइट। कम बैक टू म्यूचुअल इंडक्शन, तो मैं यही कह रही थी कि जब एक कॉइल में करंट चेंज होगा तो दूसरे में इंड्यूस करंट प्रोड्यूस होगा जो उसको अपोज करेगा, दिस इज कॉल्ड म्यूचुअल इंडक्शन। ट्रांसफॉर्मर इज अ डिवाइस दैट वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन, ट्रांसफॉर्मर इज अ डिवाइस दैट वर्क्स ऑन प्रिंसिपल ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन। आपने स्ट्रीट्स में देखे होंगे ट्रांसफॉर्मर लगे हुए, तो वो म्यूचुअल इंडक्शन पे बेस्ड होते हैं, ठीक है। चलिए नाउ राइट द डेफिनेशन ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन ऑल्सो, ये डायग्राम इज सेइंग एवरीथिंग, इससे ये सब क्लियर हो रहा है आपको। और जो वीडियो मैंने आपको अपनी भेजी थी ना, उसमें सेकंड लास्ट एक्सपेरिमेंट म्यूचुअल इंडक्शन का है, मिनी टेस्ला कॉइल, वो आप देख लीजिए प्लीज, राइट। चलिए तो म्यूचुअल इंडक्शन, द प्रोसेस इन विच इंड्यूस्ड करंट इज प्रोड्यूस्ड इन वन कॉइल, द प्रोसेस इन विच induced current is produced in one coil when current through the neighboring coil changes. Mutual induction is the process in which induced current is produced in one coil when current in the neighboring coil changes. तो ये coil one में current change हो रहा है, उसकी वजह से induced current produce हो रहा है coil two में, and because of which we are able to see the deflection, because of this we are able to see the deflection. Is that clear? Any questions? Yes, any questions from this topic you can ask. Boliye bacche, koi doubt hai to? Yes, any doubt to anyone? Do you have any doubts, students? No doubts at all? Very good. So have a look at all the concepts once. Ek bari dekh lo sara. Ye humne jo aaj kiya. Theek hai? Have a look at this.